चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो मिक्सर ग्राइंडर होता है वो कुछ टाइम बाद जाम हो जाता है। जाम की प्रॉब्लम आती है, उसको हम फेस करते हैं, तो उसको हम कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, क्या उसमें प्रॉब्लम होती है वो मैं आज आपको क्लियर करने वाला हूँ। वो स्टेप बाय स्टेप हम देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो में देखते हैं वो हम कैसे ठीक करते हैं। तो दोस्तों, तो हम देखते हैं ये जो मिक्सर है ये जाम हो चुका है और ये चल नहीं रहा बिल्कुल भी। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं घूम रहा। इसको मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये पावर सप्लाई मैंने लगा दी है और ये ऑन है स्विच, और ये देखिए पूरा जाम है। ये आवाज़ आ रही है इसमें, देखिए शायद। चलिए, तो आगे इसको करना क्या है। सबसे पहले तो हमें इसको खोलना है और खोल के मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे खुलता है। चलिए दोस्तों, तो इसको खोल लेते हैं हम। इसकी हेल्प से हमें चाहिए स्क्रू ड्राइवर, ये देखिए। और इसके नीचे बॉटम में देखेंगे आपको 4 स्क्रू दिख रहे होंगे, 1 2 3। और एक इसके नीचे रहता है वारंटी के लिए। अगर आपकी वारंटी निकल गई है तो आप इसको हटा के देखिए, ये रहे। ठीक है ना, तो इसको हम खोल लेते हैं पहले। इसका कवर अलग करने के लिए हमें ये वाला जो स्विच होता है इसका रिले वाला, इसको भी हम खोल लेते हैं। और ये आप या तो ये स्विच खोल लो या फिर ये इसके कनेक्शन है ये हम हटा सकते हैं। ये देखिए, तो ये हो गया फ्रेंड्स एक कवर अलग इसका। इसको मैं रख देता हूँ अलग। और आगे आप देखेंगे ये मोटर बिल्कुल ही जाम है। अभी जाम कैसे है, कहाँ से, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए हमें ये मोटर खोलनी पड़ेगी। और मोटर खोलने के लिए हमें करना क्या है, सबसे पहले ये रोटरी वाला स्विच है, इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं। ऊपर को खींचोगे आप, ये निकल जाएगा। और उसके बाद इसका भी हमें यहाँ से इसको हम खोल लेंगे। देखिए, इसको हल्के हाथ से खोलें, प्लास्टिक का होता है। अगर ये चूड़ी इसकी ख़राब हो गई या टूट गया तो ये लगेगा भी नहीं। तो ये मैंने इसको खोल लिया है। ये देखिए, ये है रोटरी स्विच। और इसको ये देख लीजिए, ये वाला जो पोजीशन है ये ऊपर थी, तो हमें ऐसा ही लगाना है। ये रोटरी स्विच भी खुल चुका है। अब हमें ये जो है कपलर इसका ये भी खोलना है। तो इसको हम खोल सकते हैं पेचकस की हेल्प से। इसमें मैं आपको बता देता हूँ, इसमें होती है उल्टे थ्रेड। अगर ये हम इसको क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो ये खुलेगा, और बाकी जो होता है वो सब टाइट होता है, बट इसमें उल्टे थ्रेड होते हैं। तो उसको ऐसा पेचकस लगाएंगे आप और ऐसे हल्का सा मारेंगे, क्लॉकवाइज खुलता है और एंटी क्लॉकवाइज टाइट होता है। तो इसको मैं ऐसे घुमाता हूँ, ये देखिए खुल गया है। इसका पुराना वाला जाम था तो वो मैंने हटा दिया जैसे तैसे, इसलिए मैं नया लाया हूँ। मैं आपको डेमो के लिए मैं दिखा रहा हूँ कैसे खुलता है। ये ऐसे खुल चुका है। और इसके अंदर देखिए आप 4 स्क्रू लगे हुए हैं। ये 4 स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से खोल लेते हैं। ये देखिए, ये मैं खोल देता हूँ। इसके स्क्रू लास्ट वाला बचा है, ये देखिए। ये मैंने पेज खोल दिया इसका, ये मैंने हटाया इसका कवर। ये इसकी मोटर निकल आई है और इसके ऊपर एक रबड़ भी होती है, रबड़ लगी होती है, ये मैंने हटा लिया है। अच्छा, इसके बाद हमें इसके मोटर के बुश खोलने हैं। और ये आप देख सकते हैं, ये जो 2 स्क्रू हैं ये हमें फिर खोलने होंगे। एक पहला ये है और ये सेकंड वाला मैं दिखा देता हूँ आपको, ये वाला। तो ये दोनों खोलेंगे जब ही हमारी मोटर खुलेगी, उसके बाद हम देखेंगे। देखिए फ्रेंड, तो हम इसको खोल चुके हैं और आप देख चुके हैं। ये एक बुश ये नीचे वाला है इसका, जिसमें ये रोटर होता है। और सेकंड बुश जो है ये है, ये देखिए, ये जाम दिख रहा है कितना, यही जाम है मोस्टली। और मैं आपको बता देता हूँ। तो इसको हमें फ्री करने के लिए करना क्या होगा, ये देखिए, है ना, ये जाम पूरा फ्री होना चाहिए। जैसे कि देखिए, आप ये देख सकते हैं, ये वाला है। ये कवर ऐसा इस टाइप से घूमना चाहिए।
ठीक है ना। तो ये बिल्कुल जाम हो रखा है, बिल्कुल भी जाम है। तो इसको निकालने के लिए देखो करना क्या है हमें, इसको कम से कम एक घंटे के लिए यहाँ पे थोड़ा सा तेल डाल के छोड़ना होगा। ठीक है, तो उसके 1 घंटे के बाद करना क्या है, आप इस तरीके से इसको पकड़ लेना, इसको पकड़ना है और एक हल्की सी प्लायर से किसी चीज़ से इस पर चोट मारनी है। तो आप ये देखिए, ये इसका बुश ये निकल चुका है। तो दोस्तों ये जो है इसका बुश ये इसमें जाम हो रखा है, वो निकालना कैसे देखिए। इसको हम प्लास्टिक यहाँ पकड़ेंगे इसको बुश को, कुछ टाइम बाद ये फ्री हो जाएगा। तो अब देखिए, ये देखिए हुआ है ना फ्री कुछ, ये बुश बहुत ही जाम था, अब थोड़ा फ्री हुआ है। ये देखिए ये बुश निकल चुका है, ये बुश ये शाफ्ट है। तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पे इसमें ऊपर से जैसे हम पानी मसाला वगैरह पीसते हैं तो पानी वगैरह जाके ये जाम हो जाता है। तो इसको हमें अच्छी तरह से साफ़ करना है कपड़े से, और इस पर किसी टाइप का भी सैंड पेपर या कोई ऐसी चीज़ नहीं रगड़नी है जिससे कि इसकी साइज़ में इसका साइज़ रिड्यूस हो जाए और इसमें प्ले आ जाए। तो इसको हल्के से किसी कपड़े से बढ़िया तरीके से साफ़ करेंगे, चाहे तो थोड़ा मिट्टी का तेल हो या डीजल हो उससे कर लेंगे, तो उससे बढ़िया तरीके से साफ़ हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये बुश है इसका, ये इसका रोटर है। तो ये देखिए अब ये यहाँ अपनी पोजीशन ले रहा है और ये आराम से घूम रहा है, आप देख सकते हैं। और ये सेम यहाँ भी बुश होता है, देखिए कितना फ्री है। तो यहाँ पे ये जाम नहीं होता क्योंकि यहीं से पानी, अभी कोई मसाला पीसा तो यहाँ से इसके थ्रू साफ्ट के थ्रू पानी वानी जाकर फिर ये जाम होता है। पानी जाता है तो वहाँ पे जंग लगती है, उससे प्रॉब्लम आती है। तो उससे आप हल्का सा इस पर तेल लगाएंगे जब भी खोलेंगे, इधर भी, और इसको फिर थोड़ा सा फ्री मूवमेंट कर लेंगे इसको, ताकि ये फ्री हो जाए। ठीक है ना। तो ये आप देख सकते हैं अब ये बिल्कुल फ्री है। तो ये देखिए दोस्तों, ये अपना फ्री हो चुका है, देखिए बस कितना स्मूथ चल रहा है। यही था जो जाम था, इसको हमने फ्री कर लिया है। अब ये मिक्सी हम असेंबल करते हैं। सबसे पहले बुश को इसकी बुश की पोजीशन पर लगाएंगे इसके कवर में, अब हल्का सा इसको प्रेशर करेंगे तो ये अपना आप ही अपनी पोजीशन ले लेगा। ये देखिए दोस्तों, बुश मैंने इसमें लगा दिया है और ये ऊपर का कवर है, ये देखिए अब मैंने इसको डाला है, ये देखिए ये फ्री हो चुका है। इससे हमारे ये बुश पता लगता है फ्री है पूरा। और ये हो गया, और ये है बैक साइड का नीचे वाला, ये देखिए ये भी अपना फ्री है। ठीक है ना। तो जब भी आप असेंबल करोगे तो हल्का इसमें ऑयल डालना है बस। तो ये ऊपर वाला कवर इसको हम ऐसे लगा देते हैं। ओके, ये हो गया। अब इसको असेंबल कर देते हैं। ये फ्रेंड्स, मैंने इसको टाइट कर दिया है और ये वाला बोल्ट मैंने खोला था, आपको पता है ये वाला है, तो ये मैंने टाइट कर दिया। और ये देखिए अब ये इजीली घूम रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए अब इसका जो जाम था ये वाला बुश वो फ्री हो चुका है। तो अब इसको मैं असेंबल करके आपको दिखा देता हूँ कैसे कैसे असेंबल हमने खोला था वैसे ही एज इट इज़ असेंबल करेंगे। और इसके दोनों कार्बन ब्रशेस भी हम लगाने वाले हैं। तो ये दोनों कार्बन ब्रशेस भी हम लगाते हैं, वो आप देख सकते हैं कि मैं
देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने दोनों कार्बन ब्रशेस इसके लगा दिए हैं, यहाँ का भी यहाँ का भी, अब ये देख सकते हैं। और बाकी अब मैं इसको असेंबल करता हूँ और फिर इसके टेस्ट करेंगे ये कैसे इसका जो प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट हो चुका है या अभी भी कोई प्रॉब्लम बाकी है। तो ये मैंने चारों स्क्रूज के टाइट कर दिए हैं। अब हम इसको देखते हैं, ये भी हाथ से घुमा के भी देखेंगे, फ्री चल रहा है। उसके बाद हमें ये जो इसकी कपलिंग होती है इसको लगाना है, एंटी क्लॉकवाइज ही टाइट होगी। तो इसको देखिए हम ऐसे टाइट करेंगे इधर की तरफ, ये देखिए ये टाइट हो गई है। अब इसका हम टेस्ट करने वाले हैं। चलिए फ्रेंड, इसको हम टेस्ट करते हैं। और ये मैंने लगाया इसका प्लग, ऑन है ये पोजीशन, और ये देखिए ये बिल्कुल फिक्स्ड हो चुकी है। देखिए ये बात देख सकते हैं। तो ये जो जाम था वो पूरी हो चुका है।